आमे बाहरी जाइछुं देवझरण वाटरफॉल आज। संबलपुर ऐठा पाले सर्च कली गूगल मैप रे 41 किलोमीटर डिस्टेंस देखो। वैसे नहीं संबलपुर में गोटे घंटार रास्ता है देवझरण वाटरफॉल के जीवार काजे। इनु भुजनी साइड के जे लगवा NH 55 थी जेनटा कि मानेश्वर होकरा अनुगुल कटक के जे छे। ई पेट्रोल टाँकी नु डेवरी साइड के जे लगवा एठाने लिखा भी है छे देवझरण वाटरफॉल को रास्ता। एठानो 3-4 किलोमीटर जे लगवा वाटरफॉल के।
आज खाली खाली लगुच आज बेसी लोग पिकनिक नहीं आसी एक्चुअली। बहुत मेहनत पर पहुँची गलु वाटरफॉल निके देखो इनर व्यूटा केनता अच्छे जे।